About 5 o'clock, और जब सुबह पौ फटते ही लगभग 5 बजे उन्होंने वह छोटी सी खिड़की खोली। there was an old robin sitting by the side of a little bush. तो एक छोटी सी रॉबिन नामक चिड़िया खिड़की के पास एक छोटी सी झाड़ी में बैठी थी। As you all seen the picture of it in my book of my life story. जैसा कि आपने उसका चित्र मेरी पुस्तक माई लाइफ स्टोरी में देखा है। An old robin was sitting there just singing for all that was in him. वहाँ एक बूढ़ी रॉबिन चिड़िया बैठी, वहाँ बैठ के अपनी शक्ति भर जोर से गा रही थी। I've always loved robins. मैंने हमेशा इस रॉबिन पक्षी से प्रेम किया है। Now you boys out in radio land, don't shoot at my bird. आप लड़के लोग जो रेडियो पर ये प्रसारण सुन रहे हैं, कभी मेरी इस चिड़िया को मत मारना। See, they're my birds. देखें कि वो मेरी चिड़ियाएं हैं। Did you ever hear the legend of the robin, how he got his red breast? क्या आपने कभी रॉबिन के बारे में कहावत सुनी है कि उसका पोटा लाल कैसे हुआ? I'll stop here a moment. मैं यहाँ थोड़ा रुक कर बताना चाहता हूँ। How he got his red breast? There was the King of Kings was dying one day on the cross. उसका पोटा लाल कैसे हुआ? राजाओं का राजा एक दिन सलीब पर चढ़ा हुआ मर रहा था। And he was suffering and no one would come to him. वह दुख उठा रहा था और कोई उसके पास सहायता करने नहीं आ रहा था। He had no one to help him. कोई उसकी मदद नहीं कर रहा था। And there was a little brown bird wanted to take them nails out of the cross. और वहाँ एक छोटी सी भूरी चिड़िया थी जो सलीब में गड़ी उन कीलों को बाहर निकालना चाहती थी। And he kept flying into the cross and jerking on those nails. और उस चिड़िया ने सलीब के चक्कर पर चक्कर काटना शुरू किया और उन कीलों को हिला हिला कर निकालने की कोशिश में झटके देती रही। He was too little to pull them out. वह बहुत छोटी थी और उन कीलों को नहीं निकाल सकती। And he got his little breast all red with blood. और इस प्रयास में उसका छोटा सा सीना पूरा लहू से लाल हो गया। Ever since then, his breast has been red. तब से इस रॉबिन का सीना आज तक लाल है। Don't shoot him, boys. Let him alone. इस चिड़िया को मत मारना, इसे छोड़ देना। He was sitting at the side of the window, chirping as the robins sing. वह खिड़की के पास बैठी चहचहा रही थी, जैसे कि रॉबिन गाया करती हैं। And